अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैक्सिको में हर साल लाखों लोग सैर तफरीह के लिए युकाटन पेनिनसुला में जाते हैं, जो वहाँ की मेन टूरिस्टी प्लेस है। लेकिन वहाँ जाना इतना भी आसान नहीं, क्योंकि वहाँ सिर्फ बसेस जाती हैं और 8 से 11 घंटे का सफर सिर्फ बस में तय करना कोई आसान काम नहीं। लेकिन अब मैक्सिको 1500 किलोमीटर लंबी रेलवे बनाने जा रहा है, जिसको ट्रेन माया का नाम दिया गया है, जो कि वहाँ की मेजर बीचेस और होटल्स को आपस में मिलाती है। मैक्सिको में ये प्रोजेक्ट 2018 में शुरू किया गया था और इसे 2023 में खत्म होना है, और ये एक लूप की तरह काम करेगी कैनकुन एयरपोर्ट से लेकर युकाटन पेनिनसुला तक, और उसके दरमियान 21 स्टेशन आएंगी और 42 ट्रेन 24 घंटे यहाँ पर काम करेंगी, और ये ट्रेन हर रोज 40,000 पैसेंजर्स को ट्रांसपोर्ट करेगी। और इस प्रोजेक्ट की टोटल कॉस्ट $10 बिलियन है, जो अब तक का मैक्सिको का सबसे महंगा प्रोजेक्ट है। लेकिन आप फ्री में ऐसे शॉर्ट्स देखने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं।